भगवान सभा को छोड़ चले, करके रणगर्जन घूर चले। सामने कर्ण सकचाया सा, आमिला चकित भरमाया सा, हर बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ पर। जब कृष्ण दुर्योधन की सभा में शांति दूत बनकर जाते हैं और मात्र 5 गांवों की मांग करते हैं, उस पर भी वह मना कर देता है और युद्ध के लिए अडिग रहता है। उसके बाद श्री कृष्ण अपना विराट स्वरूप दिखाते हैं और युद्ध के लिए ललकार कर आते हैं। वहाँ से वापसी के मार्ग में उन्हें कर्ण दिखाई देता है। तत्पश्चात कृष्ण उसे अपने रथ पर बिठा लेते हैं। देखें, इसे राष्ट्र कवि रामधारी दिनकर ने कितने सुंदर शब्दों में वर्णित किया है। रथ चला पस पर बात चली, समदम की धेटी घात चली। शीतल हो हर ने कहा हाय, अब शेष नहीं हो कोई उपाय। हो विशेष हमें धन धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विस्व्यंग कहाँ तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती का मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 गांव। वह भी कौरव को भारी है, मत गई मड़की मारी है। दुर्योधन को बोधू कैसो, इस रण को वरधू कैसो। सोचो क्या उद्देश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा। बाहर शोषण की तृप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। निरसन विश्लेषण बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छुपा के सोट करूं। सब राह बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने। तू शांत नहीं जल सकती है, सम्राज्ञी अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य दुर्योधन, एकमात्र उसका जीवन। तेरे बल की आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे। तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण में मुख मोड़ेगा। क्या अघटी घटना कराल, तू पुथा कुछ का प्रथम लाल। बनसूत अनादर सहता, कौरव के दल में रहता। सरचाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर। माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे मैं पढ़कर, पा प्रेम बधा दुश्मन के घर। निजबंध मानता है पर को, कहता है शत्रु सरोहर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहाँ मान इसमें तेरा। चल होकर संग अभी मेरे, है जहाँ 5 भ्रात तेरे। बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद मनाएंगे। कुंती का तू ही तनय ज्येष्ठ, बलबुद्धिशील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर 5 पखारेंगे। पदत्राण भी पहनाएगा, धर्माचिप चंवर डुलाएगा। पहरे पर प्रात पर्व होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उत्तर बनाएगी, पांचाल पान खिलाएगी। आहा क्या दृश्य सुबह होगा, आनंद चमकृत जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। खोई मणि को जब पाएगी, कुंती फूली न समाएगी। रण अनायाक रुक जाएगा, कुरुराज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई न कहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। करुराज्य समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ। यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे। कौरव को तज, रण को रोक सके, तू का हर्षा भी सोख सके। सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ, क्षण तक तनिक गंभीर हुआ। फिर कहा वही वह माया है, जो कुछ आपने बताया है। दिन मड़ के सुनकर वही कथा, मैं भोग चुका हूँ गुलनी बथा। मैं ध्यान जन्म का धरता हूँ, उन मन का सोच में करता हूँ। कैसी होगी वह माँ कराल, निज तन से जो शिशु को निकाल। धाराओं में धर आती है, अथवा जीवित दफनाती है। सेवती मास 10 तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको। जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है। आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वह नार नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इन पर ना अधिक कुछ भी कहिए। सुनना न चाहते तृण शरण, जिस माँ ने मेरा किया जनन।
वह नारी नहीं कुलपाती थी, सरबिणा परम गिराती थी। पत्थर समान उसका हृदय, सुत के समान बड़बार पितय। गोदी में आग लगा करके मेरा कुलवंश छिपा करके, दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पै भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्वी बन रही, सबकी वो जीते तनी रही। कन्या वह रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से हीन दीन, राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता था, कह शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अजन में जलता था। सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा। छिपकर भी तो सुध ले न सकी, छाया अंचल भी दे न सकी। 5 तने फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ अभी भी अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुतने धन नाम गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर। नारियां हृदय हो जाती हैं, बिछड़ो तो गले लगाती हैं। किंतु जिस भय से हरी रही, तब मुझसे दूर वो खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह साप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव का पर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठय निर्दय किंचित की स्नेह दर्शाता था, विष व्यंग सदा बरसाता था। उस समय स्वंक लगा करके, अंचल के तले छुपा करके, चुम्बन के कौन मुझे भरकर, ताड़ना ताप लेती है थी। राधा को छोड़ भंजू किसको, जननी है वह तंजू किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ में मन बुनिए। धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका स्नेह का बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, नम्रता के महवावन किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज का क्रुद्ध देख, भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक से दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन। वह नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने, मुझको नवजीवन दिया उसने। है श्रेणी कर्ण का रोम रोम, जानते सत्य है सूर्य और सोम। तन मन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव उसको नहीं छोड़ूंगा। सच है मेरी आस उसे, मुझ पर अटट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे बल पर, ठाना है उसने महामगन। पर मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। यह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुबह उससे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, जैसे उसे भाग्य जाऊंगा, कायर कृत्य कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तन है, किसको होगा यह प्रत्यय। संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में वही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज्य मिला, यह कर्ण का बड़ा पापी निकला। मैं ही नहीं सह पाऊंगा विषम डंक, अर्जुन पर भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर करके, अर्जुन के अद्भुत नीति कही। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई भी नहीं चुकेगा, सारा जर मुझ पे थूकेगा। तब त्यागशील जप योगदान, मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे यार, कुंती के मुख के कृपचार्य, सुन वही हुए लज्जित होते। हम क्यों नड़को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव कभी न जाते वन को।
लेकिन नोटा तन छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है, सुजतान कूल किनारा है। ले लील भले यह धारा मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज को ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके सिर उठा चलूं, कुछ तन कर चलूं। इस झूठ मूठ के रस क्या है, केशव यह सुयस क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, जीवन के भीतर रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, पर चैन तेज जो दे सकते। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता न छत्र। परखों का धर अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। सब देख उसे ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल गोत्र नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझसे खोजने आया है। लेकिन मैं लौट चलूँगा क्या, अपने प्रण को विचरूँगा क्या। रण में कुढ़ित विजय वर्णन, या पार्थ हाड़ कर्ण का वर्णन। हे कृष्ण यही मत मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी खुदे छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार्य योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर हो अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गही मैंने, जिस तर की छाह गही मैंने, उस पर नवार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते ही उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब उसे तोल सकता धन। धरती की तो है क्या विषाद, आ गया अगर वैकुंठ हाथ। उसको भी नौछावर कर दूं, करुपत के चरणों में धर दूं। सिर लिए स्कुंद पर चलता हूँ, उस दिन के लिए मचलता हूँ। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले लूं बढ़कर उससे ऊपर। कटवा दूं उसके लिए गला, चाहे मुझे क्या और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा करुराज ताज। लड़ना पर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। करुराज चाहता मैं कब हूँ, साम्राज्य चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न आज तक पहचाना। जीवन का मूल्य समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धन राशि जोगन लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल के कर संसार विजय, अगणित समृद्धियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छूकर भी से मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरता निर्मल। करतल से धरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नरक पर प्राप्त विभव। चिंता प्रभु अल्पन्यहास, कुछ चाक्य चित्त कुछ क्षण विलास। पर वह नहीं यही गवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भर न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। जग से न कुछ भी लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रसादों के कनकाव शिखर होते हैं कबूतर के ही घर। महलों की करुण न होता है, कंचन पर भी नहीं सोता है। रहता वह कहीं पहाड़ों में, सैलों की फटी दरारों में। होकर सुख समृद्धि के अधीन, मानव होता निज तप क्षीण। सत्ता किरीट मणिमय आसन, करते मनुष्य के तेज हरण। नर विभव हेतु ललचाता है, वह वही मनुष्य को खाता है। चांदनी पुष्प छाया के पल में, नहीं भर सुधुर कोमल में। पर अमृत क्लेश का पिए बिना, आपत दंदड़ के जिए बिना। वह पुरुष नहीं कहला सकता, विंध्यों को नहीं हिला सकता। उजड़े जो छंछावतों में, पीते जो वार प्रतापों में। सारा आकाश अयन जिसका, विषधर भुंजन भोजन जिसका। वे ही क्षणबंध छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुण कृष्ण मैं पक्षराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता न किसी की विधि उसे छोड़। रणखेत पातना है मुझको,
हिसाब काटना है मुझको, संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय गहराता है। रह रह कर बुझा फड़कती है, बिजली सी नजें कड़कती हैं। चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतूं कि समरिया डूब मरूं। अब देर नहीं कीजिए के सब, अब शेर नहीं कीजिए के सब। तन की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत धन जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार जोत कुछ पाएगा। हाँ एक विनय मधुसूदन, मेरी है जन्म कथा गोपन। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे दबा रहिए। मैं इसे याद ये पाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे। मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न छूट भी पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम आर्य, हो सिद्ध मगर शीघ्र कार्य। ऋण में ही अब दर्शन होंगे, सार्क से शरण स्पर्शन होंगे। जय हो दिनेश डब में बिखरे, भूतल के दिव्य प्रकाश भरे। रथ से राधे उतर आया, हर के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर सतबार धन्य, तुझ सान मित्र कोई अनन्य। तू करुणव्रत का ही नहीं प्राण, नर्तक है तू भूषण महान। कुछ इस प्रकार प्रभु श्री कृष्ण और कर्ण के बीच हुए संवाद को लेकर महाकवि रामधारी सिंह दिनकर ने इसे इतने सुंदर शब्दों में वर्णित किया है, जिसमें पूरी गीता का सार हमें मिलता है। जय श्री कृष्ण।